आज है जी चिड़िया के बच्चे का डे 3 और मैंने इसको शाम में इधर बिठा दिया था। सामने दरख्त भी था कि अगर ये उड़ना चाहता है तो ये आज़ाद है, ये उड़ सकता है। लेकिन ये उड़ा नहीं, ये मेरे साथ इतना अटैच हो चुका है कि जब मैंने इसे यहाँ से उतार के अपने दुपट्टे पे रखा तो ये मेरे दुपट्टे पे चिपक के सो गया कि जैसे मैं ही इसके लिए घोंसला और सब कुछ हूँ। तो उसके बाद जनाब मैंने इसको दिन में इस तरह चावल डाल के और मैंने इसको एक गमले के अंदर पौधे के साथ रखा ताकि ये अच्छा और फ्रेश फील करे। तो आज ये सही तरह से कुछ खा नहीं रहा था तो मैंने सोचा इसके घर का कोई बंदोबस्त करूँ, बारिश भी है ताकि ये वहाँ पे रह सके। तो मैंने इसके लिए यहाँ पे ये घर बनाया, इसमें मैंने दाना शाना रखा और एक घोंसला लटकाया और इसको घोंसले में बिठा दिया। जैसे ही मैंने इसे घोंसले में बिठाया तो एक चिड़िया चिड़ा आके इस घोंसले के ऊपर बैठने लगा। तो मुझे लगा शायद ये इन्हीं का बच्चा है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, ये अपनी फैमिली को मिल गया, मेरा यहीं तक काम था। और इस तरह मैंने चिड़िया के बच्चे को रेस्क्यू किया और ये थी इसकी स्टोरी।